नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नवीन सिंह और आप देख रहे हैं हमारा चैनल ऑल न्यूज स्टडी फॉर यू में आपका स्वागत है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो हम आपको बता दें कि जैसा आपने वहां पे थंबनेल में देखा कि 3.5 mm माइक की मैं यहाँ पे आपको अनबॉक्सिंग दिखाने वाला हूँ। तो मैं आपको यहाँ पर इस वीडियो में अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा और साथ ही साथ उसकी फीचर्स, उसकी जो है माइक की जो है क्वालिटी, सारी जानकारी मैं इस वीडियो में दूंगा और वो भी आपके साथ लाइव शेयर करूंगा इस वीडियो में। तो मैं आपके पहले बता दूं कि ये मेरा जो मैंने माइक ये परचेस किया है अमेज़न से, तो ये मकसद मेरा क्यों है, मतलब ये मेरा परचेस करने का मकसद क्या है, तो मैं आपको बता दूं कि मैं एक यूट्यूबर हूं और आप भी जानते होंगे कि जो यूट्यूबर होते हैं वो अगर कोई वीडियो बनाते हैं और उनकी वीडियो अच्छी रहे बट उनकी जो है आवाज अच्छी ना आए तो वो वीडियो उनकी प्रोफेशनली नहीं लगती है, तो बहुत ही खराब लगता है, वीडियो अच्छी नहीं लगती। इसलिए मुझे लगा नहीं यार, मैंने कई वीडियो में देखी कि मेरी आवाज थोड़ी लो आ रही थी, तो मुझे लगा कि मुझे अब कोई एक माइक परचेस कर लेना चाहिए। तब जाके मैंने अमेज़न से एक माइक ऑर्डर किया जो कि मैंने 4-5 दिन पहले किया था और आज मेरे पास ये रिसीव हो गई है। और जो कि कैश ऑन डिलीवरी वाला मैंने किया था, तो वो मुझे कैश दे के लेना था, तो वो लेकर आया था मेरे घर पे, तो मैंने उसको कैश दिया जिसका प्राइस है 190 190 रुपए। तो मैं आपके सामने इसको दिखा देता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर, ये देखिए, ये देख लीजिए मेरे पास ये आ चुका है और मैं आपके सामने ये खोलकर दिखाने वाला हूँ कैसा है। और अभी जो आप मेरी वॉइस सुन रहे हैं ये मेरे ईयरफोन का है, ये मेरे ईयरफोन का है। तो मैं अभी उसकी भी आपको आवाज, उसकी साउंड क्वालिटी सारी मतलब इस वीडियो में आपको सुना दूंगा कि कौन सा बेहतर है, ईयरफोन का बेहतर है या मैंने जो ये माइक 3.5 mm का खरीदा हुआ है वो बेहतर है। तो देखिए यहाँ पे मैंने ये परचेस किया है। अब सबसे पहले मैं इसको खोल लेता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पे खोल दिया है। हालांकि ये बहुत ज्यादा मतलब अच्छी क्वालिटी में तो पैकेजिंग नहीं है, ये साधारण सा एक ये थैली में पैक कर दिया है अमेज़न से, अमेज़न के सेलर ने जिसने ये मुझे सेंड किया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक ऐसा ये थैली जैसा है। तो मैं इसको सिंपली खोल लेता हूँ, देखता हूँ इसके अंदर कैसा है। तो यहाँ पर मैं इसको खोल ले रहा हूँ जल्दी जल्दी। देन तो देख लीजिए ये मेरा रहा 3.5 mm जैक, जो कि मैं इसको भी अभी निकाल लेता हूं। देख लीजिए, तो ये रहा मेरा 3.5 mm जैक, जो कि मुझे लगा कि इसको खरीदने से मेरी वीडियो को जो वॉइस मिलेगी वो अच्छी मिलेगी और मेरा आवाज जो है थोड़ा सा इंक्रीज हो जाएगा, थोड़ा सा बढ़ जाएगा, क्लीन आएगा और थोड़ा सा क्लियर आएगा। मैंने इसके जहां पे मैंने ये परचेस किया है वहां पे मैंने डिस्क्रिप्शन में पढ़ा तो स्पेशली लिखा था यहाँ पर कि इस माइक का आप उपयोग YouTube के वीडियो बनाने के लिए या फिर लेक्चर के लिए और या फिर ये कह लीजिए कि आपको क्लीन एंड क्लियर, मतलब आवाज आपकी क्लीन रहेगी और क्लियर स्पष्ट सुनाई देगी और साथ ही साथ की आपकी जो वॉल्यूम है वो तो इंक्रीज हो ही जाएगा। तो मैं अभी आप जो आप मेरी वॉइस सुन रहे हैं वो ईयरफोन से है, जो मेरी आप वॉइस सुन रहे हैं वो मेरा ये वॉइस ईयरफोन से है। अब फटाफट से मैं अब इसका आपको साउंड सुना दे रहा हूँ कि इसका वॉइस कैसा है और उसके बाद आप बताइएगा कि ये मतलब इसका अच्छा है या उसका अच्छा है। तो मैं फटाफट से इसको खोल लेता हूँ आपके सामने। देन मैं अपना ये चेंज कर लेता हूँ यहाँ से निकाल के अपना ईयरफोन। एक सेकेंड। तो जैसा कि आप यहाँ पर सुन सकते हैं ये कॉलर माइक है, ये कॉलर माइक है। आप इसको सिंपली आपको करना क्या होगा, मतलब इसको आपको अपने कॉलर में लगाना होगा। मैं अपने यहाँ कॉलर पे लगा ले रहा हूँ, जैसा कि ये हाइड भी हो जाएगा, ऐसे जैसे दिखेगा भी नहीं ब्लैक में। और आप जो अब ये क्वालिटी सुन रहे हैं, ये जो आप साउंड मेरी आवाज सुन रहे हैं, ये मैं अपने ये माइक से रिकॉर्ड कर रहा हूँ 3.5 mm जैक से, जो कि मिनी माइक्रोफोन है। तो मतलब आप इसका क्वालिटी और साउंड क्वालिटी सुनिए, आपको शायद सुनाई दे रहा होगा। तो आप बताइएगा कि इसका मतलब वो ईयरफोन था, इसके पहले ईयरफोन से मैंने आपको अपनी आवाज सुनाई। अब ये जो आप साउंड क्लियर सुन रहे होंगे, ये मैंने जो मैंने परचेस किया है अमेज़न से माइक, वो है 3.5
एमियम जैक लेपल माइक। तो ये लेपल माइक का मतलब वॉइस कैसा है, क्लियर है कि क्लीन है या क्लियर है या अच्छी नहीं है या उससे बेहतर है, कैसा आपको लग रहा है वो कमेंट बॉक्स में आप जरूर जाके वहां पे राइट करके मुझे बताइए। और अगर आप एक यूट्यूबर हैं, अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो मेरी सजेशन यही रहेगी कि आप भी एक लेपल माइक मंगा लीजिए। अब आप सोचेंगे कि बहुत महंगा होगा, तो मैं आपको बता दूं कि ये महंगा नहीं है। ये मैंने अपना परचेस किया है 190 का, तो 190 रुपए का मैंने अमेजन से परचेस किया। हालांकि इसका दाम 110 रुपए थे और इसमें 80 रुपए जो है डिलीवरी चार्ज लगा दिया गया था, इसलिए इसका पूरा टोटल अमाउंट 190 रुपए हो गए थे डिलीवरी चार्ज लेकर, तो जिसको मैंने ये रिसीव कर लिया है। और साउंड क्लियर, तो आप साउंड क्लियरिटी आप इसका सुन ही रहे होंगे कैसा है। तो वैसे तो मैं मुझे अच्छा लग रहा है कि मैंने एक बार ट्राई किया था। इसके पहले मुझे मेरा एक फ्रेंड बता रहा था कि यार उसका उसने मेरा फ्रेंड भी एक ये 3.5 लेपल माइक खरीदा था, तो वो बता रहा था कि यार बहुत ही अच्छा होता है। तो मैंने उसका भी सुनकर मैंने मंगा लिया कि चलो यार एक बार पैसे को इकट्ठे करके मंगा ही लेता हूँ, उसके बाद मेरी वीडियो जो है अच्छी बनेगी, तो इसलिए मैंने इसको मंगा लिया। और आगे से मेरी प्रत्येक वीडियो इसी माइक से बनेगी। और चलिए जैसा भी है आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कैसा है ये। और ये मैंने अमेजन से परचेस किया है। अगर आपको परचेस करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप उस लिंक पर क्लिक करके जाकर अमेजन से खरीद सकते हैं। इसी माइक को मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसका 190 रुपए प्राइस है। और साउंड क्लियरिटी कैसी है आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, और अच्छी है तो वो भी बताइएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। और मेरी अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और मेरे घंटी के निशान को दबा लें। उससे क्या होगा, हमारे वीडियोस को आप बहुत जल्दी से जल्दी देख पाएंगे। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, वरना डिसलाइक कीजिए। और अच्छी लगे वीडियो तो हम अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मुझे दीजिए इजाजत। हैव ए नाइस डे।